हाय गाइस, आज मैं आपको दिखा रही हूँ ये हर्बल एसेंस का शैम्पू जो अभी न्यूली नायका पे लॉन्च हुआ है। आर्गन ऑयल ऑफ मोरक्को शैम्पू। इसमें और भी बहुत सारे वेरिएंट्स आते हैं और ये है इसका कंडीशनर। इसकी जो बॉटल है वो 400 ml की है और दोनों बॉटल्स एक जैसी सिमिलर दिखती हैं। सो गाइस, ये शैम्पू 100% ऑर्गेनिक है एंड ये देखिए इसका जो टेक्सचर है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट, एकदम ऐसा फील होता है जैसे आपने अपने हाथ में कोई मॉइस्चराइज़र ले रखा है। इसका टेक्सचर मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा और क्रीमी लगा। अब देखिए मैं इसे अपने हेयर्स पे लगा रही हूँ। आप देख सकते हैं कि इसमें काफ़ी अच्छा फोम भी क्रिएट हो रहा है एंड मेरे हेयर्स भी इसने काफ़ी अच्छे से क्लीन किए हैं। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ये कंडीशनर। सो गाइज़, आप देख सकते हैं ये जो कंडीशनर है इसकी भी जो कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी थिक है, काफ़ी क्रीमी है। मुझे ऐसा फ़ील हो रहा था कि नॉर्मली जब मैं किसी और ब्रांड के मास्क यूज़ करती हूँ उसी के ही जैसा मुझे इसका टेक्सचर लग रहा था। बहुत सॉफ्ट है। सो गाइज़, ये है मेरा फाइनल लुक। मुझे अपने हेयर्स काफ़ी ज़्यादा सिल्क एंड सॉफ्ट फील हो रहे हैं और काफ़ी अच्छी तरीके से क्लीन भी हो गए हैं। इसकी जो फ्रेगनेंस है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, लाइक परफ्यूम जैसी फ्रेगनेंस है। अगर आप इसे अपने हेयर्स में यूज़ करते हैं तो एटलीस्ट 2 डेज़ तक तो आपके बालों में से इसकी फ्रेगनेंस बिल्कुल भी नहीं जाने वाली है। एंड ये जो ब्रांड है ये क्रुएल्टी फ्री है, पैराबिन फ्री है और कलर्ड हेयर्स के लिए बिल्कुल सेफ़ एंड सिक्योर है। तो गाइस, मुझे तो ये शैम्पू बहुत ही ज़्यादा पसंद आया अगर आपके ड्राई हेयर है या आपके बालों में मॉइस्चर की प्रॉब्लम है। सो गाइज़, ये ब्रांड नायका और अमेज़ॉन दोनों पे अवेलेबल है, वहाँ से आप ले सकते हैं और मेरी तरफ से इस शैम्पू को अ बिग थम्स अप।